हाँ तो सर आपको बोलिए इंटरव्यू लेने में मतलब जो ये आपने जो भी कंप्यूटर का टाइपिंग किया है आपको कैसा लगा टाइपिंग करने में? देखिए हमारा सीट दूसरा लोग खा गया है, हमें बहुत परेशानी हुआ है, बहुत जो है ना चोर आदमी हो हमारे साथ बहुत नाइंसाफी हुआ है। हाँ, हमारा सीट, हमारा हक का सीट वो ले लिया है। कौन ले लिया? अभी हम कुछ नहीं बोल, हम घर के अंदर हम बहुत कुछ बोल देते हैं। हाँ तो वो कौन है उसको हम दिखाइए, हमको दिखाइए आप वो कौन लड़का? हाँ दिखाइए दिखाइए आप, हाँ दिखाइए दिखाइए कैमरा में दिखाए। हाँ ये शख्स जो है ना बड़े वो है। हाँ तो सर आपको बताइए आप इसके साथ क्या गलत काम किए हैं? इसके मुंह में बैंग गया, वो कुछ नहीं बोलेगा। अच्छा इसका मुँह गया है, समझ गया। हाँ तो आप बताइए आपको कैसा फील हुआ आपको करने में? करने में बहुत मजा आता है, हमको कुछ नहीं लगा। करने में बहुत मजा आया। आपको क्या करने में मजा आया? यही